हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गैस आशा करता हूँ आप लोग बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तुम देख के समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास वीवो का Y19E डिवाइस है? जी गैस अगर आपके पास भी वीवो का Y19E डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड है नहीं आ रहा है, कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स का उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो के लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या हमने कोई छेड़खानी कर दी जिससे आवाज़ रुक गई है या कम आ रही है। किसी भाई का सवाल है कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। किसी भाई का सवाल है कि हमारा मोबाइल पानी में चला गया है, स्पीकर में से पानी कैसे निकालें। किसी भी वजह से आपको लगता है स्पीकर में धूल मिट्टी हो गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है स्पीकर के रिगार्डिंग, तो आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जब आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊँगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गई यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको करना क्या है, सेटिंग के अंदर जाना है। जैसी सेटिंग में आओगे यहाँ पर आपको नीचे आना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो कैसे यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, कभी कभी वीवो के डिवाइस में अपडेट के साथ में काफ़ी सारे इशू आ जाते हैं या बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, क्योंकि अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू आ जाते हैं। और तो वो क्या करते हैं, नेक्स्ट अपडेट को बग फिक्स अपडेट में रिलीज करते हैं, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाते हैं। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है शॉर्टकट एंड एस्टेबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एस्टेबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एस्टेबिलिटी पे आपको नीचे आना है, हेयरिंग एस्टेबिलिटी के नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर दोगे अब आपको ऑडियो बैलेंस को चेक करना है कि लेफ्ट है कि राइट है या बीचों बीच में है। अगर लेफ्ट या राइट आपको दिखा रहा है तो इसे आपको बीचों बीच में कर देना डिफ़ॉल्ट पे, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, स्पीकर को बंद भी कर सकते हो, आप लेफ्ट या राइट करके देख लेना, ठीक है। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अब किसी भाई का सवाल होगा हमारा तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट पे फिर भी स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको करना क्या है, अगर बीचों बीच में है आपका तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है तो आपको एक बार इसे आपको हिला देना है, अपडेट हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन सिंपली आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे अब किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर की चीज़ साउंड कम आ रहा है या स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक ब्राउजर पर जाना है किसी पर भी। जैसे ब्राउजर पर जाओगे आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर वेबसाइट आ जाएगी, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको सिंपली पेज को ऊपर करना है और यहाँ पर आपको एक ये बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको टैप करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर बाहर फेंक देगा। चलिए हम एक बार ट्राई करते हैं और क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ बाहर निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उस कंडीशन में आपकी बैटरी फालतू में ड्रेन नहीं होगी। एंड पता नहीं मुझे आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, बट बाई चांस अगर आपको नहीं आया होगा तो आप यहाँ पर इस सेटिंग को ऐसे जो मैंने आपको बताया है क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है तो मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे साउंड मालूम पड़ेगा आया है कि नहीं आया। अगर बाई चांस नहीं आया है तो आप इससे ट्राई करोगे, स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। थैंक यू सो मच, आज की वीडियो में बस इतना ही।